Good morning everyone. In previous class we have studied motional EMF from Faraday laws. In that we have studied that when a conductor is placed such that a coil is generated there like this, when this conductor moves through over this trail, then magnetic flux linked with this coil changes and an EMF is generated here between P and Q. Alright, so that EMF is actually generated, so some kind of current is flowing through it, just because potential difference between P and Q is generated, so a current is flowing and this direction of current will be defined by Fleming's right hand rule. So in this video we are going to study firstly about Fleming's right hand rule and then we are going towards motional EMF from Lorentz force and our energy consideration. So firstly, what is Fleming's right hand rule or what does this right hand rule mean? So usko dekhte hain. When a conductor is moving perpendicular to a magnetic field, then a potential difference is generated between the ends of the conductor. This Fleming's right hand rule says. So what is the statement? Firstly, say it. If we stretch the thumb and the first two fingers of our right hand in mutually perpendicular directions, means इस तरह से जैसे हमने लेफ्ट हैंड में किया था कि ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शंस हैं, एंड इफ द फोर फिंगर मींस दिस वन पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड लाइक दिस, थंब इन द डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द कंडक्टर व्हेन वी आर मूविंग द कंडक्टर अपवर्ड्स, मतलब आगे की ओर देखें, मैंने ये वाली उंगली जो है ये वाली, इसको मैंने मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में किया, दिस थंब इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स the motion of the conductor upwards, then this middle finger or the central finger points in the direction of current induced in the conductor. So the current induced will be in the direction of this finger like this. Alright, so it says firstly in finger format like this. This one is our hand. Alright, like this, then see this one is what, central finger, this one is thumb, all right, and this one is our forefinger. So it directs in the direction of the magnetic field. This is the motion of conductor. So this will be the direction of induced current. Yaad rakhiyega, induced current ke liye right hand rule, induced current. Alright, so this is our right hand rule. So this is our right hand. Now according to physical process, if this is a magnet alright having north here and south here, so some kind of uniform magnetic field is generated in this direction from north to south. Consider a rod here in this particular plane. A rod is placed here, that rod is AB. Alright, so we can say when it is moving, the motion of the conductor upwards, niche se upar ki or, motion of this conductor. So it is a metallic rod or a metallic wire, it is moving perpendicular to the direction of magnetic field. This is the magnetic field direction, so it is perpendicular. Then induced current will be in the direction this. Alright, this is induced current. Here it will make this point as positive and this point as negative. So field is here. This one is field.
this one is induced current and this is the motion. Alright, this is the motion. ठीक है, तो ये हमारा Fleming's right hand rule हो गया. Alright, so figures are more important. Figures भी आप साथ में बनाना सीखेंगे. Now next is motional EMF from Lorentz force. ठीक है, अब हम जो भी अपना मोशनल EMF हमने E is equals to B L V देखा था, उसको हम थोड़ा माइक्रोस्कोपिकली स्टडी करेंगे. जो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है, मैंने आपको पहले बताया था कि इसका फर्स्ट पार्ट विल बी अवर थ्योरेटिकल पार्ट एंड देन सेकेंड विल बी द एक्सप्लेनेशन पार्ट. सो दिस इज अवर प्रॉपर एक्सप्लेनेशन ऑफ दैट मोशनल EMF फ्रॉम वेयर इट इज जनरेटेड. और सो फर्स्टली कंसिडर अवर प्रीवियस फिगर. Consider this, that trail, U-shaped trail, it is also metallic and conducting but having null or zero resistance, negligible resistance. This is, मैं इसको थोड़ा चौड़ा बना रहा हूँ, असल में ये बहुत पतला है, चौड़ा मैं केवल इसके अंदर के कुछ फिगर समझाने के लिए आपको बनाऊंगा. ठीक है, ये पी क्यू हमारी रॉड है, दैट इज फ्री टू मूव इन दिस सेंस. ऑलराइट, सो दिस इज पी क्यू एंड दिस इज एस पॉइंट, दिस इज आर पॉइंट, दिस थिकनेस इज वॉट एवर वी हैव टेकन, दैट इज एल. दिस डिस्टेंस, दिस टाइम आई एम नॉट राइटिंग इट जस्ट बिकॉज वी डोंट यूज इट. नाउ फील्ड इज इन टू द प्लेन ऑफ द पेपर सिमिलरली एज प्रीवियस कंटेंट. Alright, field is inside the plane of the paper. बहुत ही आराम से समझिएगा, सबसे important part इसका यही है. Into the plane of the paper, field is uniform and independent of time. This is a very important statement. Now, consider this. When we are moving it here, all right, it has, just because it is a conductor, it has electrons. ठीक है, electrons होंगे. ये जो dots मैं बना रहा हूँ, these all are electrons. ठीक है, and it is associated or associated with positive आयंस. ये जो पॉजिटिव चार्ज हो गए, कुछ इलेक्ट्रॉन फ्री होंगे मूव होने के लिए क्योंकि कंडक्टर है, कुछ बाउंडेड होंगे न्यूक्लियस से. ठीक है, ये सब चीज़ें दिमाग में बैठाते हुए हम आगे बढ़ेंगे. नाउ एज वी मूव टूवर्ड्स दी टूवर्ड दिस साइड विद वेलोसिटी वी, सी व्हेन वी आर मूविंग विद वेलोसिटी वी हियर, इलेक्ट्रॉन्स विल ऑल्सो मूव हियर. यानी इलेक्ट्रॉन भी तो इधर चल रहे हैं क्योंकि ज्यादा मात्रा में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स हैं. जब इलेक्ट्रॉन इधर चल रहे हैं, आपको याद होगा लॉरेंज फोर्स. व्हेन इलेक्ट्रॉन मूव्स अकॉर्डिंग, मैं आपको याद दिला दूं, अकॉर्डिंग टू लॉरेंज फोर्स, पहले लिख लेते हैं, टू लॉरेंज फोर्स, व्हेन चार्ज पार्टिकल मूव्स, चार्ज पार्टिकल मूव्स इन अ मैग्नेटिक फील्ड विद, मैग्नेटिक फील्ड कितना, मैग्नेटिक फील्ड बी कह लो, विद वेलोसिटी small v, then force experienced by that charge, आपको याद होगा एक force experienced by that charge, F is equals to qvb sin theta, where theta was the direction between the velocity and the magnetic field. All right, and that charge we have taken as positive charge. ठीक है, तब हमने कौन सा rule लगाया था इस force को निकालने के लिए, from
Fleming's left hand rule, ठीक है, यानी इस तरह से लगाया था, ये हमारी फील्ड की डायरेक्शन थी, ये हमारी फोर्स की डायरेक्शन होगी और ये हमारी करंट की डायरेक्शन थी, चार्ज की, वेलोसिटी की नहीं, करंट की डायरेक्शन थी। करंट की यानी डायरेक्शन जब भी बोला जाए तो इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन। करंट की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन की अपोजिट होती है। व्हेन इलेक्ट्रॉन इज मूविंग हियर इन दिस डायरेक्शन, देखो अब अपने इस केस में आ जाओ, हम यही लॉरेंज फोर्स लगाएंगे। इलेक्ट्रॉन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन, दिस वन इज इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन, देन फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय द इलेक्ट्रॉन ड्यू टू लॉरेंज फोर्स, सो फील्ड इनसाइड दिस, इस वाले को करंट की दिशा बताना है, इलेक्ट्रॉन इधर मुड़ रहा है तो करंट अपोजिट उधर, तो ये अंगूठा कैसे ऊपर, देखो ये फील्ड की दिशा में इसको कर दो, ये हो गया हमारा फील्ड, ठीक है ना, और ये वाला हमारा हो गया इलेक्ट्रॉन लेफ्ट साइड जा रहा है तो करंट विल बी इन दिस डायरेक्शन, करंट हो गया, तो ये ऊपर वाला हमारा क्या होगा, दिस वन इज फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय इलेक्ट्रॉन, दैट इज मैग्नेटिक फोर्स FM, ऑलराइट, सो दिस इज व्हाट द FM, द मैग्नेटिक लॉरेंज फोर्स इलेक्ट्रॉन को फील होगा। लेकिन उसी समय में जब इलेक्ट्रॉन को ऊपर फील हो रहा होगा तो करंट की दिशा क्या है, इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है, पूरी प्लेट इधर जा रही है, पॉजिटिव चार्ज भी तो इधर जा रहा है, तो पॉजिटिव चार्ज जब उधर जा रहा है, पॉजिटिव चार्ज जब उधर जा रहा है तो करंट इस वाले केस में पॉजिटिव चार्ज पे कितना फोर्स फील होगा, पॉजिटिव चार्ज पे फील होगा फोर्स डाउनवर्ड की तरफ, ठीक है ना, ये भी FM ही है, मैग्नेटिक फोर्स FM ही है, लेकिन इलेक्ट्रॉन पे ऊपर फोर्स फील होगा और पॉजिटिव चार्ज पे नीचे फील होगा, क्यों, लॉरेंज फोर्स के कारण, क्यों, क्योंकि चार्जेस मूव कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड ये है ना जो अंदर की ओर पॉइंटेड है, सो FM एट इलेक्ट्रॉन इज अपवर्ड्स, FM एट पॉजिटिव चार्ज इज डाउनवर्ड, ये याद रखिएगा, ऑलराइट, सो इलेक्ट्रॉन्स स्टार्ट एक्यूमुलेटिंग हियर इन दिस एंड, जस्ट बिकॉज दे ऑल अट्रैक्टेड अपवर्ड्स और मूव अपवर्ड्स बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, एंड पॉजिटिव चार्ज स्टार्ट एक्यूमुलेटिंग हियर, पॉजिटिव चार्ज स्टार्ट एक्यूमुलेटिंग हियर, सी when this electron and this positive charge are moving away, so electrons are accumulating here and this is accumulating here, so see very important phenomena is happening here, one number of electrons is increasing here, positive charge accumulation is happening, so some kind of electric field is also generated here whose value will be, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर होगी, ब्लू से मैं बना रहा हूँ, पॉजिटिव से निगेटिव की ओर, और इसकी वैल्यू क्या होगी, क्यू ई, क्यों, क्योंकि क्यू एक बार इलेक्ट्रॉन एक बार पॉजिटिव चार्ज, दोनों में कोई भी हो सकता है, क्यू ई नंबर ऑफ चार्ज मल्टीप्लाइड बाई द इलेक्ट्रिक फील्ड, एफ इज इक्वल्स टू क्यू ई, इतना फोर्स फील होगा नीचे से ऊपर, तो ये फोर्स कौन सा है, एफ इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड, ये कैसे आया, ये पहले नहीं था, जब मैग्नेटिक फील्ड ने इलेक्ट्रॉन्स को दूर, यानी लॉरेंज फोर्स ने इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिटिव चार्ज को दूर करना शुरू किया तो एक दूसरे से दूर होके एक जगह एक्यूमुलेशन होने लगा, और एक्यूमुलेशन के कारण यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हुआ, क्योंकि चार्जेस दूर होते हैं और जब चार्जेस पोलराइज होते हैं तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होता है। अब आप देखिए मैग्नेटिक फोर्स बढ़ाया जा रहा है चार्ज कैरियर को इधर और इधर, अपोजिट टाइप के चार्ज कैरियर को, और इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज कैरियर पे डिपेंड करता है, यानी चार्ज कैरियर बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा जब ये FE ये FM के बराबर हो जाएगा, देखिए जितना FM उधर उतना ही FM इधर, उधर वाला FM इलेक्ट्रॉन्स पे, इधर वाला FM होल्स पे, तो कोई खास अंतर नहीं है, दोनों सेम चीज़ ही हैं FM, लेकिन FM एक समय ऐसा आएगा, अभी तो FM ज़्यादा है, बढ़ते FM, अब देखिए फोर्स ये इधर उसको धक्का दे रहा है, FE की वैल्यू अभी कम है क्योंकि चार्ज कम है, चार्ज ज़्यादा होने लगे FE बढ़ने लगा, लेकिन एक समय ऐसा है when FM is equals to FE and that particular time number of charge carrier is not increasing from any threshold, इतने चार्ज कैरियर इकट्ठा हो गए इधर और इधर, ज़्यादा ज़्यादा से, यहाँ से कंसंट्रेशन चार्ज कैरियर का इधर ज़्यादा,
तो एक समय क्यू एक ऐसा हो गया जो एफएम को कंट्रोल कर लिया, यानी बैलेंस कर लिया, लेकिन यहाँ पे तो चार्ज कैरियर इकट्ठा हो गए ना, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो गया ना, यानी करंट फ्लो करने की कंडीशन आ गई है, यानी एफएम इज इक्वल्स टू एफई वो बैलेंस कंडीशन है। ऑल राइट, सो वी विल राइट वेरी क्लियरली दैट, वी विल राइट इट प्रॉपरली, व्हेन PQ moves with velocity or speed V towards left. All right, the electrons experience a लॉरेंज, मैग्नेटिक लॉरेंज फोर्स, लॉरेंज में तो दोनों था ना, मैग्नेटिक, जस्ट बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड इज नॉट हियर, मैग्नेटिक लॉरेंज फोर्स, हाउ मच एफ एम इज इक्वल्स टू, मैंने आपको बताया क्यू वी बी साइन थीटा है, बट हियर एंगल बिटवीन वी एंड बी इज 90 डिग्री, क्यू वी बी साइन 90 डिग्री, ऑल राइट, सो इट इज 1, सो क्यू वी बी ओनली, ऑल राइट, सो दिस इज नाउ एज अकॉर्डिंग टू फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल force on electrons is towards q to p, है ना, नीचे से ऊपर, hence negative charge accumulate, this word is very important, at P and positive at Q, sorry, capital Q. So, an electric field will set up between P and Q. All right, these all are very important lines. So, electric force on free electrons, now it is start working, Fe is equals to QE, so this is equation 2 and this is equation QVB sin theta is equals to equation, QVB is equals to equation 1, this one is equation 1, alright, so this one is equation, now as the accumulation at one point of time these two forces will balance each other, ठीक है, तो FM is equals to FE, मैंने आपको बता ही दिया, E बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आएगा, सो क्यू वी बी इज इक्वल्स टू क्यू ई, ऑल राइट, सो वी बी इज इक्वल्स टू ई, ऑल राइट, सो दिस इज फील्ड, नाउ एज वी नो फील्ड एंड द लेंथ, सो वी कैन कैलकुलेट पोटेंशियल डिफरेंस, द पोटेंशियल डिफरेंस between Q and P, how much? V is equal to E into the length, yeah, this one is capital B, so it is BVL, see this much is potential difference is generated aur ye wahi to hai, it is the
मैग्नेटिक फोर्स ऑन द मूविंग फ्री इलेक्ट्रॉन्स दैट मेंटेन्स the potential difference and produces EMF, how much? E is equals to B VL या BL V. So this is the EMF generated. Obviously the potential difference and EMF same. वहाँ कोई internal resistance नहीं है, हमने negligible माना है. तो ये हो गया, दिस इज कॉल्ड मोशनल ईएमएफ जनरेटेड फ्रॉम मोशन. अब यहां से कुछ एक इंपॉर्टेंट चीजें शुरू होती हैं, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. फर्स्टली करंट इंड्यूस्ड, हाउ मच करंट इज इंड्यूस्ड. फॉर इंड्यूस्ड करंट कंसिडर resistance of PQ is equals to R and other arms have negligible resistance. So current will be potential difference or the EMF divided by R. So it is BLV by R. So this is the induced current. ठीक है? Now some other quantities, force on the, these are very important, so we'll start take some other page. So next is force on the movable arm. Force on the movable arm. All right. So force on the movable arm, what is this? See, just because that PQ is moving, having length L, that L length wire is moving, so force will be F is equals to ILB sin theta. If you remember that formula, force on a current carrying wire, ILB sin theta, but here theta is 90 degree. वही वाला लगाइए कि एक वायर है जिसमें I करंट बह रही है, हमने कैपिटल I लिया है, L लेंथ का है, having field B and sin 90 degree, just because it is at perpendicular to the magnetic field. तो I की जगह भी हमने क्या देखा था, बी एल वी बाई आर एंड इट इज मल्टीप्लाइड बाई बी एंड इट इज साइन 91. सो इट इज ये बी एल वी बाई आर, ये तो आई हो गया, केवल एक एल भी तो है, एल, यस. सो इट इज बी स्क्वायर एल स्क्वायर वी बाई आर. दिस इज द फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाई द वायर विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज आस्क्ड इन न्यूमेरिकल्स फ्रॉम रिलेटेड टॉपिक. सो दिस इज द फोर्स. Hence, to move the arm arm with a constant velocity, hence to move the arm with a constant velocity v, it should be pulled विद एफ. सेम फोर्स हमें खींचना पड़ेगा क्योंकि उसके ऊपर एक फोर्स अलग से लग रहा है. नाउ पावर डिलीवर्ड टू द पावर डिलीवर्ड कितना होगा, पावर डिलीवर्ड बाय दिस फोर्स बाय एक्सटर्नल फोर्स जो हमें लगाना पड़ेगा बाहर से, क्योंकि ये फोर्स तो उसके ऊपर पहले से लग रहा है, उसी के अगेंस्ट हमको फोर्स लगाना पड़ेगा उसको कॉन्सिस्टेंटली वी वेलोसिटी से मूव करते रहने के लिए, क्योंकि कॉन्स्टेंट वेलोसिटी के लिए फोर्स लगाना ही पड़ता है.
वरना उसमें वेलोसिटी चेंज हो जाएगी। तो पावर डिलीवर्ड बाय एक्सटर्नल फोर्स P इज इक्वल्स टू जो हमने बाहर से फोर्स लगाया मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी, या फिर ऐसे समझ ले W बाई टी एफ डॉट डी बाई टी, और डी बाई टी इज वेलोसिटी, सो एफ इज इक्वल्स एफ इंटू वी बी स्क्वायर एल स्क्वायर, और वी था बाई आर था मल्टीप्लाइड बाई वी कर दीजिए, तो इट इज बी स्क्वायर एल स्क्वायर वी स्क्वायर बाई आर। दिस इज द पावर डिलीवर्ड बाई दिस। नाउ अब हम ऐसे लगाए तो पावर डिलीवर कितना हुआ, ऐसे जब हम मूव कराए तो पावर डिलीवर कितना हुआ, इतना हुआ। अब हमने यहाँ पे छोड़ दिया तो अब क्या वहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन फॉलो हुआ, क्योंकि पावर डिलीवर हुआ है तो कहीं ना कहीं पावर लॉस भी होना चाहिए। सो पावर डिसिपेटेड एज जूल लॉस, जूल लॉस मतलब क्या, हीट लॉस कितना होगा देखते हैं। जूल लॉस के लिए क्या फॉर्मूला होता है, आई स्क्वायर आर टी, और टी यानी यूनिट टाइम, पी तो पी इज इक्वल्स टू आई स्क्वायर आर, पी जूल इज इक्वल्स टू, देखिए पी जे से कर रहे हैं पी से नहीं, आई स्क्वायर आर, हियर द करंट इज बी एल वी बाई आर स्क्वायर इट मल्टीप्लाइड बाई आर, सो इट इज बी स्क्वायर एल स्क्वायर वी स्क्वायर बाई आर स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाई आर, सो इट इज बी स्क्वायर एल स्क्वायर वी बाई वी स्क्वायर बाई आर। देखिए यहाँ जो नोटिस कर रहे हैं, जो जूल लॉस यानी हीट लॉस जो हो रहा है वो किसके बराबर है, जितना हमने बाहर से पावर दिया है, ठीक है ना। इसका मतलब कह रहा है कि जो हमने मैकेनिकल एनर्जी एक्सपेंड की थी वो पहले किस में चेंज हुई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, फिर किस में चेंज हुई, हीट एनर्जी में। मैकेनिकल एनर्जी एक्सपेंडेड, एक्सपेंडेड नहीं है, एक्सपेंडेड टू मेंटेन मोशन, मोशन ऑफ आर्म कन्वर्टेड इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी फर्स्ट, देन थर्मल एनर्जी और हीट लॉस। थर्मल एनर्जी यानी कहीं भी ऐसा नहीं है कि एनर्जी कंजर्वेशन फॉलो नहीं हो रहा है। ऑल राइट, सो दिस इज ऑल अबाउट मोशनल ईएमएफ फ्रॉम द लॉरेंट्ज़ फोर्स। थैंक यू।